خسته نباشید. چه ساعتی باز میشه؟ فردا صبح 8. means 8. यहाँ पे ये कुछ लोग फिर रहे हैं, शायद बाहर ही घूम रहे हैं। तशुकर यहाँ पे कुकिंग चल रही है, माहौल बन रहा है यहाँ पे। अभी यहाँ पे ना एक बर्ड पार्क है और साथ में पिगन टावर भी है, तो वो दोनों चीज़ें यहाँ पे मैं देखने जा रहा हूँ। तो ये मेरे ख्याल से कोई विलेज है, चारों तरफ यहाँ पे ये देखें ट्रीज़ लगे हुए हैं और ये सारा जंगल वाला सीन है, ऐसे गांव टाइप यहाँ पे कुछ फीलिंग आ रही है। हमारे तो विलेज में अगर चले जाए ना तो वहाँ पे भैंसें, गोबर और ये सब चीज़ें। यहाँ पे मैं जब से आया हूँ मैंने एक भी भैंस नहीं देखी, भैंस क्या गाय तक नहीं देखी यार। अब जो विलेज एरिया और जहाँ पे भी कुछ नहीं है। ये सामने एक्सरसाइज हो रही है, बूढ़े बूढ़े लोग हैं जो कि यहाँ पे एक्सरसाइज कर रहे हैं। गुड गुड खूबी खूबी। Yes, no Farsi. No Farsi. I'm from Pakistan. Pakistan. Yes, yes. यहाँ पे ये देखिए जी इनकी एक्सरसाइज चल रही है। ये देखिए यहाँ पे ये लड़की जो है ना ये भी यहाँ पे साइकिल चला रही है। ये देखिए, तो यहाँ पे लड़कियाँ हो गई, यहाँ पे मर्द हो गए, बूढ़े हो गए, हर कोई अपनी ना कोई फिज़िकल एक्टिविटी कर रहा है यहाँ पे। तो ये भाई साहब पीछे यहाँ पे बाइक्स पे ना यहाँ पे व्हीलिंग कर रहे हैं और यहाँ पे ये फुटबॉल खेला जा रहा है, मतलब यहाँ प्रैक्टिस कर रहे हैं फुटबॉल की। यार आपको लगेगा ही नहीं यहाँ पे कि आप ना ईरान में फिर रहे हैं, ऐसे लगेगा जैसे आप यूरोप में फिर रहे हैं। ये देखिए ये सारा पार्क में वहाँ पार्क बना हुआ है। लोग यहाँ पे, हमारे पार्कों में क्या होता है कि लोग आके ना टेबल्स कोई खाली नहीं पड़ा होता है, टेबल्स पे कब्जे करके वहाँ पे बैठ के वहाँ पे कुछ वो ना बिस्किट या जो भी वहाँ पे कोल्ड ड्रिंक पी रहे होते हैं और ये सब चीज़ें। लेकिन जहाँ पे ये देखिए जॉगिंग हो रही है, रनिंग हो रही है, हर कोई यहाँ पे कोई ना कोई एक्टिविटी कर रहा है। म्यूज़िक लगा के यहाँ पे देखिए साइकिलिंग हो रही है। दैट्स ग्रेट। तो अभी फाइनली हम वहाँ पे पहुँच चुके हैं। इसको बोला जाता है बागे परिंदगान। परिंदा तो उर्दू का लफ्ज़ है ना, तो परिंदगान शायद परिंदों की जगह, बाग का मतलब पार्क होता है शायद। तो यहाँ पे अभी हम आ चुके हैं, यहाँ पे अंदर चलते हैं और अंदर का माहौल चेक करते हैं। अंदर नो आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। यस पाकिस्तान। टूरिस्ट गर्दशगरी। ओह कुकिंग। ये देखिए यहाँ पे कुकिंग चल रही है, माहौल बन रहा है यहाँ पे। हाय स्पीक इंग्लिश, आवर लैंग्वेज इज उर्दू। तशुकर بخار دیگه اومد تو جمع نمیشه نخوری که اینجا کتک یا غذای کتک کدوم فارسی نه میگم یا باید کتک بخوری یا غذا بخوری ओके खुराक मतलब। अच्छा ये क्या बना हुआ है? अंडा। بشین थैंक यू। ये आपने क्या बनाया है? हाय बाय हाय भाई अस्सलाम वालेकुम। दरूद इन पर्शियन दरूद। ओके पर्शियन में ना इनकी ज़बान में दरूद बोलते हैं। पाकिस्तान اینه بخور میگه فرانک गुड वेरी गुड टेस्ट, वेरी गुड टेस्ट। इसमें मिर्चें नहीं है, इसमें ना यस दिस दूरबीन कैमरे को दूरबीन बोलते हैं। तो यहाँ पे کارت شناسایی کارت کارت ویزیت من منم تو این از این کارت I have no card. نه بخور passport in my hotel. بخوره In my hotel. اوکی کدوم هتل؟ هتل کوثر خوبه یا نه نایس Nice, good taste.
ناسکی یعنی خوبی ناسی یعنی خوبی بخور بزنش نه بده به استاد نه نو نایس آره نو کوتج गुड बस यू इट यू دوغ بهش بده بیا तो ये भाई लोग यहाँ पे ना अपनी कुकिंग कर रहे हैं। इन्होंने यहाँ पे खाना वाना बनाया, साथ में यहाँ पे ये कोल्ड ड्रिंक देखना यहाँ पे खा पी रहे हैं। ये छोटा सा पपी है ये भाई साहब पॉमरियन ओके پاپی نه नो पपी मीन चाइल्ड ऑफ डॉग बच्चा डॉग I can speak English. Okay. Please sit down. Sit down. Sit down. saat gelir diye You are brother. تهران You are tourist? La. No. No tourist. No tourist. Live in Isfahan? I live in Isfahan. Okay. You are work or study? 7 months. No. I'm asking. You are study here? Study, learning, school, college, School. To school learning. Which class? Class 10. 10 class. no velori You class in 10 10. to a school, lycée, Jamiat. Jamiat. vay Okay. In you akhund brother, just 1 minute. No, I am Danish Amuz. Danish Amuz. شاگرد میشه student. In your class, brother. نه پاکستانی In your class, in your 10th English subject. वो इंग्लिश میگیره. ये बिना फारसी बोले जा रहा है. I can't speak Farsi and I don't understand Farsi. I'm just speak Urdu, English, Hindi and Punjabi. 4 language I can speak. زبان حافظه Yes, 4 زبان. 4 language Yes, 4 language. For language. Farsi, Persian language is very difficult. Very difficult. فرانسه بلد نیستی این فرانسه نمیتونه فرانسوی صحبت کنه. Brother, this is a Prindagan bird park. Birds. The birds Here, garden. The birds garden. It's open open or closed? Open. When this gate closed? It is the bird garden open. Okay. Ticket or free? Ticket or free? سعی چاره نیه. این اصلا به ما نگاه کنه این طور که چاره 5 کلوز دور اوکی Okay. Close in the 5 o'clock. Okay, brothers. Best of luck. I need to go. نوکرت Okay. اهلا و Thank you so سهلا much. Goodbye. see you later See you later. ये ना भाई लोग यहाँ पे मौज मस्ती कर रहे हैं, माहौल बना रहे हैं। उन्होंने खाना दिया, मैंने खा लिया और फिर दे रहे थे। मैंने कहा नहीं यार आप खाएं। कह रहे थे नहीं क्या अच्छा नहीं है? मैंने कहा नहीं अच्छा है लेकिन आप लोग खाइए, इसमें मिर्चें नहीं है, ऐसे नमकीन सा बना हुआ है, काफ़ी वैसे बुरा नहीं है, टेस्टी है। और साथ में रोटियाँ खा रहे हैं। वरना यहाँ के लोग जो है ना रोटी बहुत कम खाते हैं, ज़्यादा ब्रेड वगैरह और इस तरह की ना फास्ट फूड यूरोपियन फूड खाते हैं, समझ रहे हैं आप? उस टाइप का ना यहाँ पे खाना खाते हैं। रोटी शॉप से मिलती है, जैसे तनूर से बने होते हैं। आप शायद अगर मेरे ओल्ड व्यूवर हैं तो आपको पता होगा, मैंने वीडियो बना के आपको सारा एक्सप्लेन किया था। यहाँ पे करेंसी लेके नहीं ये फिरते, इनके पास कार्ड होता है, कार्ड से हर चीज़ पे करते हैं। तो अभी हम यहाँ पे अंदर इंटर हो चुके हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हमें यहाँ पे कौवा दिखा है। ये देखिए कौवा भी अजीब कलर का है, मतलब स्लेटी और ब्लैक कलर का है। यहाँ पे ये कपल फिर रहा है। यहाँ पे आपको हर तरफ ना, वो देखिए वहाँ पे भी कपल। यहाँ पे लड़की लड़का हाथों में हाथ डाले यहाँ पे आराम से यहाँ पे सड़कों पे पार्क में घूम रहे होते हैं, कोई इनको पूछने वाला नहीं होता। जबकि हमारे वहाँ पे कोई किसी लड़की से हेलो भी कर देना तो देखने वाले ऐसे झुंड की तरह आते हैं जैसे उसके भाई हों। यहाँ के लोग जो है ना ओपन माइंडेड है। यहाँ पे कोई नहीं एक दूसरे को देखता कि वो लड़की लेके फिर रहा है, लड़की के साथ यहाँ पे बैठ के शरेआम यहाँ पे हो रही होती है, कोई देखता तक नहीं है। और हमारे वहाँ पे सड़कों पे कोई लड़की गुजर रही हो तो हर दुकान वाला, हर रोड वाला, हर चलती हुई गाड़ी वाला, गाड़ी ठुकती है ठुक जाए, उसने इस साइड से अपनी नज़र यूँ नहीं करनी। ये देखिए यहाँ का माहौल,
ये बहुत बड़ा ये जाल नेट लगा रखा है और इसके अंदर ना यहाँ पे आई थिंक बर्ड्स वगैरह होंगे। ब्रदर सलाम, वेयर इज़ द एंट्री गेट? एंट्री गेट Time is out टाइम इज़ आउट। for tomorrow. ओह माय गॉड। तो भाई साहब यहाँ पे टाइम जो है ना, ब्रदर टुमारो टाइम, ओपनिंग टाइम। हो हो خسته نباشید. چه ساعتی باز میشه؟ بعد صبح 8. At means 8 8 in the morning. and when close 4:30 4:30 close. Yes. Brother, entry gate, where is the entry gate? This entry gate. Ticket, where from ticket? Tomorrow come here. Okay. And ticket Chand Toman. 60 تومن. احسن. 60 تومن. 16. 16. Okay. तशुकर। तो भाई साहब यहाँ पे ना 16 मतलब 16,000 की टिकट है और सुबह यहाँ पे 8 बजे ये ओपन होगा और 4:30 बजे यार बंद हो जाता है यार। गूगल पे तो मतलब वहाँ पे मैंने देखा था ना तो बता रहे थे कि 7 बजे यहाँ पे बंद होता है, लेकिन ये तो टाइम से भाई बंद हो गया। यहाँ पे अंदर वैसे लोग फिर रहे हैं, तो ये भी ना मेरे ख्याल से यहाँ पे बच्चों का ही खेलने की जगह है। बच्चे यहाँ पे खुश होंगे क्योंकि यहाँ पे मोर, कबूतर और इस तरह की चीज़ें मुझे तो नज़र आ रही हैं। यहाँ पे शायद जो मेन चीज़ें हैं वो अंदर की तरफ हों, क्योंकि जो असल चीज़ें होती हैं उनको थोड़ा सेपरेट करके रखते हैं ना। यहाँ पे ये कुछ लोग फिर रहे हैं। ये भी यहाँ पे ना अंदर इनको एंट्री नहीं मिली, ये भी शायद बाहर ही घूम रहे हैं। तो टाइम इज़ आउट, अब सुबह यहाँ पे आना पड़ेगा। पता नहीं यार ये हंस क्यों रहे हैं यार, हमारी लैंग्वेज सही नहीं है यार। हालांकि इनकी छू वो समझ नहीं आती फ़ारसी, हंसना तो उल्टा हमें चाहिए इनकी ज़बान पे। ये एक बाबा जी बनाए हुए हैं यहाँ पे ट्री के, ये ना एक दरख्त का वो तना काटा हुआ है और उसके ऊपर इसको पता नहीं यार किस तरह बनाया हुआ है, ऐसे लग रहा है जैसे कुदरती तौर पे बना हुआ है। ये देखिए हाँ ऐसे लगता है जैसे कुदरती तौर पे बना हुआ है, यकीन करें तराशा हुआ लगता ही नहीं। अमेजिंग भाई साहब, ये सारा लाल जंगल नज़र आ रहा है मुझे, जिसमें से अभी मैं गुज़र के जा रहा हूँ और टाइम शाम का हो गया है। अभी थोड़ी देर बाद यहाँ पे अंधेरा हो जाएगा। देखने में आपको ये बड़ा डेंजरस सा इलाका लग रहा होगा कि क्या चारों तरफ यहाँ पे सारा जंगल ही जंगल है और मैं अकेला यहाँ पे फिर रहा हूँ, लेकिन ईरान जो है ना ये सेफ़ है। ख़ास तौर पे ये इस्फहान, यहाँ पे वो सीन वैसा नहीं है जैसा कि हमारे इलाक़ों में ऐसे इन्वायरमेंट में होता है। समझ रहे हैं ना मैं क्या कह रहा हूँ। यहाँ पे पिकनिक मनाई जा रही है, देखें यहाँ पे लड़के टिक्के बना रहे हैं। आई थिंक इस साइड पे भी ये कुछ ख़वातीन है, यहाँ पे कुछ अपना पिकनिक का माहौल क्रिएट कर रही हैं आग वाग जला के। ये सारा यहाँ पे ये टूरिस्ट प्लेस है, यहाँ पे लोग आके आग वाग जलाते हैं। ये खेमे से ना इसी वजह से बनाए गए हैं। ये इनके नीचे यहाँ पे ये देखिए कितने खाली पड़े हैं, इनके नीचे यहाँ पे आग जलाते हैं, अपना पिकनिक मनाते हैं। और ये इन लोगों ने देखिए कैसे हर चीज़ को मेंटेन किया हुआ है। अगर आप यहाँ पे ईरान में आए ना तो हैरान रह जाएंगे इनके काम देख। ये चेक करो रनिंग हो रही है यहाँ पे, और जहाँ पे ना नाइट का टाइम है अभी शाम का, और यहाँ पे देखिए कितनी खूबसूरत यहाँ पे लाइट्स लगा के माहौल बना हुआ है एकदम से। दिल कर रहा है यहाँ पे बंदा ना बैठ जाए कुछ देर के, लेकिन मैंने जाना है तो मैं जा रहा हूँ। तो काफ़ी सारे लोग यहाँ पे ये देखें रनिंग कर रहे हैं, कोई यहाँ पे साइकिल चला रहे हैं, कोई किस तरह की एक्टिविटी, कोई किस तरह की एक्टिविटी। ये दरख्तों को पे ना ये पीली लाइट लगा के देखिए कितना खूबसूरत ऐसे ना डेकोरेशन वाला माहौल बना दिया है इन्होंने। हमारे पाकिस्तान में अगर कोई ऐसा पार्क हो ना तो उस पर सबसे पहले टिकट लगा दी जाती है, इतनी टिकट है। ये सामने ब्रिज है जी, वाहद ब्रिज इसका नाम है, और जहाँ से हमने ना गाड़ी वाड़ी लेके कोई
टैक्सी या बस या जो भी चीज़ मिलती है वो लेके हम यहाँ से निकलते हैं। तो ये रिवर है जो कि अभी बंद है।